सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट तैमूर बलोच और यहाँ मैं आप लोग के साथ मौजूद हूँ एक न्यू वीडियो में। फ्रेंड्स बेसिकली इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं होंडा 125 की आरपीएम गिरारी के बारे में। अगर आपकी आरपीएम गिरारी जो है वो टूट जाती है या आरपीएम गिरारी वाली जगह से ऑयल की लीकेज है तो आपने कैसे उसको रिमूव करना है और कैसे जो है आपने उसको सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के आरपीएम गिरारी को निकालने के लिए सबसे पहले आपको दो इसके मेथड्स हैं। एक इसका जो मेथड है वो बाकायदा पुलर के साथ आरपीएम गिरारी को बाहर की तरफ निकाला जाता है, लेकिन अगर आप होम पे काम कर रहे हैं घर पे तो आपके पास इसका पुलर नहीं है, तो आप जिस तरीके से मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखा रहा हूँ इस तरीके के साथ आप इजीली आरपीएम गिरारी को बाहर की तरफ निकाल सकते। तो आपने सिंपली ड्राइवर की मदद से और एक हैमर की मदद से जो आरपीएम गिरारी है उसको ऊपर की तरफ जो है वो पुश करना है ताकि वो अपनी जो पोजीशन है उसको छोड़ के ऊपर की तरफ बाहर की तरफ वो निकले। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारी जो आरपीएम गिरारी है वो निकल चुकी है। इसके ऊपर यहाँ पर ये सील है, ये सील को भी हम रिप्लेस करेंगे क्योंकि इसमें लीकेज वगैरह भी आ रही थी। तो इस तरीके से आपने जो है सिंपली अपनी जो आरपीएम गिरारी है उसको रिमूव कर लेना है। उसके बाद आपने क्या काम करना है कि सिंपली न्यू जो आपकी आरपीएम गिरारी है उसको आपने इंसर्ट करना है। तो यहाँ पर हमारे पास जब आरपीएम गिरारी को आप रिमूव करेंगे तो आपके पास एक स्टॉपर वाशल जो है वो होगी और उसके अलावा आपके पास सील होगी। सिर्फ ये दो चीज़ें होंगी जिनकी मदद से आपकी जो आरपीएम गिरारी है वो अंदर इंसर्ट हुई होगी। तो अब हम क्या काम करते हैं कि अब हम न्यू जो है आरपीएम गिरारी जो है उसको इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने न्यू गिरारी जो है वो लेकर रखी हुई है तो मैं आपको दिखा देता हूँ जी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे पास ये इसकी न्यू आरपीएम गिरारी है जो हमने इसके अंदर इंसर्ट करनी है। और इसी के साथ साथ जब भी आप आरपीएम गिरारी जो है वो चेंज करें तो आपने क्या काम करना है कि आपने इसके साथ साथ इसकी ऑयल की सील जो है उसको भी रिप्लेस कर देना है। अगर आपके बाइक में लीकेज होती है या नहीं होती फिर भी आप कोशिश करें कि आप इस सील को जो है वो रिन्यू करें और जब भी आप ये चेंज करें तो आप इसकी सील को जो भी है वो साथ रिप्लेस करें। क्योंकि आप जब न्यू गिरारी आप इंसर्ट करेंगे तो बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि आपकी ऑयल की लीकेज आ जाती है, तो आपने सेफ्टी मेजरमेंट्स का ख्याल रखते हुए आपने सील जो है उसको इंसर्ट कर देना है। तो सबसे पहले आपने स्टॉपर वाशर को इंसर्ट करना है, उसके बाद आपने सील को इंसर्ट करना है। और अगर आपके पास सॉल्यूशन मौजूद हो मतलब सिलिकॉन वगैरह या और इसके अलावा कोई और आपके पास इस तरीके की जो सॉल्यूशन वगैरह है वो मौजूद हो तो आपने क्या काम करना है कि इसको जो सील है उसकी साइडों पर आपने उसको हल्का सा जो है वो सॉल्यूशन के साथ लगा देना है। एक तो आपको इसका बेनिफिट ये हो जाएगा कि आपकी सील जब आप इसको आरपीएम गिरारी को इंसर्ट करेंगे तो कहीं से वो ख़राब नहीं होगी। उसके अलावा अगर आपके पल्ले के अंदर किसी किस्म का कोई मतलब खराशिश वगैरह हैं जिनकी वजह से ऑयल जो है वो सेम करके बाहर की तरफ आए तो आपकी सिलिकॉन लगाने की वजह से आपकी जो लीकेज है वो कम्प्लीटली 99% जो है वो ख़त्म हो जाएगी और आपकी बाइक की लीकेज जो है वो नहीं होगी। तो आपने सिंपली क्या काम करना है, सिलिकॉन लगा के आपने जो आपकी आरपीएम गिरारी है उसको वापस अपनी जगह पर इंसर्ट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है। उसके बाद आपने क्या काम करना है, आपने सिंपली जो है एक 8 की टी ले लेनी है या अगर आपके पास 10 नंबर की टी हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपने 10 नंबर की टी जो है वो ले लेनी है और उसके बाद आपने क्या काम करना है कि आपने उसको सिंपली आरपीएम गिरारी के ऊपर रखना है। और रखने के बाद आपने क्या काम करना है कि हल्का हल्का हाथ की मदद से या आप हैमर की मदद से भी आप उसको नीचे की तरफ पुश कर सकते हैं। तो आपकी गिरारी जो है अंदर वाली साइड पे आप देख सकते हैं कि वो कम्प्लीटली जो है वो बैठ जाए। तो यहाँ पर आपको नीचे वाली जगह पर आप देख सकते हैं कि मेरी गिरारी बिल्कुल नीचे टच हो चुकी है पल्ले के अंदर, तो मेरी गिरारी जो है वो कंप्लीट बैठ चुकी है और अपनी मूवमेंट कर रही है। तो आपने भी जब इसको इंसर्ट करना है तो इसी तरीके के साथ आपने इसको चेक कर लेना है ताकि आपकी गिरारी जो है वो मुकम्मल मूवमेंट करती रहे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।